तो सिर्फ चित्तौड़गढ़, बाकी सब कढ़ैया है। मैसा पठार 700 एकड़। जब इस किले को पहली बार अलाउद्दीन खिलजी ने देखा तो दुनिया के सारे किले उसे गढ़ैया नजर आने लगे। ऐसी थी इसकी पहली झलक। जानते हैं ना इसका मतलब क्या होता है? किलों में सिर्फ चित्तौड़गढ़ और बाकी जितने किले हैं वो सब छोटे हैं।